हेलो दोस्तों, अगर आप लोग भी कोई भी रिंगटोन आसानी से डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। इस ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और यहाँ पे देख लीजिए आप, ऊपर कितना सा ऑप्शन है, भक्ति, टॉप ओल्ड सॉन्ग, मतलब हिंदी सॉन्ग कोई भी लैंग्वेज में मिल जाएगा आपको। और ऊपर सर्च मारने का ऑप्शन भी है। और होम पेज पर आप भगाइएगा ऊपर तक, काफ़ी सारा आपको ऐसे ही ट्रेंडिंग रिंगटोन मिल जाएगा। अब इस सर्च ऑप्शन में जाकर आप लोग कुछ भी सर्च, जैसे कि मान लीजिए लव रिंगटोन सर्च मार दीजिए, लव हो गया, रिंगटोन सर्च मार दीजिए तो आपके सामने काफ़ी सारा रिंगटोन आ जाएगा। लव से जो होगा रिंगटोन, उसके बाद किसी को डाउनलोड करना पड़ेगा तो उस पर क्लिक कर दीजिएगा, थोड़ा सा ऐड आ जाएगा, ऐड क्लोज कर दीजिएगा और यहाँ से जो ऑप्शन है सुनने वाला, उस पर क्लिक करके सुन भी सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं।